एगलेस वेरी स्पॉन्जी चॉकलेट केक बनाना दिखा रही हूँ। इसके लिए हमें पहले क्या करना है, मैंने 6 इंच केक टिन लिया है, उसको पहले मैंने अच्छे से बटर से ग्रीस कर लिया है इस तरीके से। फिर आप चाहो तो इसे थोड़ा मैदा डस्ट कर सकते हो, अगर नहीं तो एक बटर पेपर लेके अच्छे से बैटर इसमें बेस में अच्छे से चिपका दें और इसके ऊपर थोड़ा सा बटर ग्रीस कर दें। इससे क्या होगा कि हमारा केक इजीली बाहर आ जाएगा बिना साइड में चिपके हुए। इस तरीके से ग्रीस कर लिया है। अब हम अपना मिक्सचर बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, हमने 1 कप मैदा लिया है, उसे हम अच्छे से सीव कर लेंगे। इससे क्या होगा, बैटर में लम्प्स नहीं बनेंगे और केक बहुत ही अच्छे से स्पंज हो जाएगा। और हमने इसमें 4 टेबलस्पून कोका पाउडर लिया है, उसे भी अच्छे से सीव कर लेंगे। कोका पाउडर सीव करना बहुत इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि इसमें लम्प्स बहुत ज़्यादा होते हैं। अब हम इसमें अपने बाकी के ड्राई इंग्रेडिएंट्स बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा वो भी सीव कर लेंगे। ये मैंने बेकिंग सोडा लिया है 1 टीस्पून और ये 1/2 टीस्पून बेकिंग पाउडर, उसे भी हम सीव कर लेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे ग्रैन्युलेटेड शुगर लिया है। इससे क्या होता है, हमारा केक बहुत अच्छे से स्पॉन्जी आता है। वो हम ऐड कर लेंगे। बाकी सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इस पे 1/2 कप मिल्क डालेंगे। ये 1/2 कप कर्ड है। थिक कर्ड हो तो वो सबसे अच्छा होगा यूज करना। कोशिश करें जितना कम से कम इसमें पानी हो। और ये 1/2 कप ऑयल यूज किया है। इसकी जगह पे आप बटर भी यूज कर सकते हैं, पर ऑयल हेल्थ के लिए अच्छा होता है। या तो फिर आप इसमें चाहें तो ऑयल पे एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल भी यूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे नॉर्मल रिफाइंड ऑयल यूज किया है, राइस ब्रांड ऑयल। ये भी हमने डाल दिया। और यहीं पे हम अपना वनीला एसेंस 1 टीस्पून वो भी ऐड कर लेंगे। अब अपने मिक्सचर को हमें मिक्स करना है। अब यहाँ पे 1/4 कप हॉट वाटर लिया है। आप इस पे या तो प्लेन यूज कर सकते हैं, अगर आपको थोड़ा कॉफी का फ्लेवर अच्छा लगता है तो इंस्टेंट कॉफी डाल दीजिए 1 टीस्पून। ये अच्छे से मिक्स करने के बाद आप ये हॉट वाटर ऐड कर दीजिए। अब अपने मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि इसमें जो ग्रैन्युलेटेड शुगर है वो पूरी तरीके से मेल्ट हो जाए।
ओवन 180 डिग्री पे प्रीहीट करने रख दिया है। हमारा बैटर अब पैन में जाने के लिए रेडी है। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। ये इजली पोरिंग कंसिस्टेंसी है। अब हम इसे अपने ग्रीस्ड पैन में डाल देंगे। अब हम अपने इसे अच्छे से टैप कर लेंगे ताकि इसमें एक्स्ट्रा एयर बबल्स हो वो बाहर आ जाए और एक इवनली हमारा बैटर स्प्रेड हो जाए। अब ये जाएगा 180 डिग्री सेल्सियस पे, जो प्री हीटेड ओवन है उसमें अराउंड 25 to 30 मिनट। हम आफ्टर 25 मिनट इसको चेक करेंगे जब तक कि टूथपिक क्लीन आउट ना हो। ये हमारा केक बहुत ही अच्छे से डबल साइज में होके आया है। इसे अराउंड 30 मिनट्स लगे पकने में। ये देखिए, ऐसे हम चेक करेंगे, टूथपिक कंप्लीटली क्लीन ऐसा आना चाहिए। सीरियस, ये टूथपिक पूरा क्लीन है, मतलब हमारा केक पूरी तरीके से पक चुका है। अब हम इसे थोड़ी देर इसमें ही रहने देंगे, अराउंड 5 मिनट, जब तक कि ये हमको टच करने पे नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे ना आ जाए। फिर हम इसे कूल करने के लिए वायर रैक में रखेंगे। अब ये केक हमारा थोड़ा ठंडा हो गया है। अब इसको हम लोग बाहर निकालेंगे। इसके लिए हमने क्या किया, एक प्लेट लिया है, उससे इसको ऐसा रखेंगे और ऐसा उसको फ्लिप करेंगे, थोड़ा सा टैप करेंगे ताकि इजीली बाहर आ जाए। ये देखिए, हमारा केक बाहर आ गया है। अब हम इसके ऊपर जो ये बटर पेपर है इसे निकाल देंगे। ये देखिए केक कितना मॉइस्ट और ड्राई, देखिए कितना सॉफ्ट है, कि सॉफ्टनेस देखिए। अब इसको हम लोग वायर रैक में रख लेंगे जब तक ये अच्छे से ठंडा ना हो जाए। ये देखिए, अब ये हमारा केक बहुत ही अच्छे से स्पॉन्ज हो गया है। थोड़ा ठंडा होने के बाद आप इसको फ्रॉस्टिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं या विदाउट फ्रॉस्टिंग भी इसको खा सकते हैं। आप इसको स्टोर करने के लिए फ्रिज में भी इसको 1 वीक तक रख सकते हैं, पर उसके लिए क्या करना होगा, जब ये पूरी तरीके से ड्राई हो जाए तो फिर इसको एक प्लास्टिक रैप से कवर करके 1 वीक तक फ्रिज में आप रख सकते हैं, या फिर उसको बाद में फ्रॉस्टिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। सो एंजॉय योर केक।